अच्छा फ्रेंड्स, सुबह सुबह मोबाइल की आवाज़ सुनने की बजाय, गाड़ी मोटर की आवाज़ सुनने के बजाय, मम्मी पापा की डांट सुनने के बजाय अगर आप लोगों को पक्षियों की आवाज़ सुनने को मिले तो आप लोगों को कैसा लगेगा? दिन की शुरुआत अच्छी हो जाएगी, है ना? अब जहाँ कानों में पक्षियों की मीठी आवाज़ जाएगी तो नींद खुलना तो लाजमी है और मम्मी की मेहनत भी बच जाएगी, है ना? तो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ आप लोगों का मैं अपने चैनल नेचर लवर नव्या में। और फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक ख़ास वीडियो लेकर आई हूँ जहाँ फ्रेंड्स मैं कई किस्म के पक्षियों को एक साथ दिखाने की कोशिश की हूँ। वहीं पर मैं अपने मन की बात भी रखी हूँ, तो लास्ट तक मेरे साथ बने रहिए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आज मैं उठ कर के सबसे पहले इन लोगों के लिए दाना डाल दी हूँ। वैसे दाना तो मैं रोज़ ही डालती हूँ, लेकिन फ्रेंड्स आज मुझे वीडियो बनाना था तो इसीलिए सोची कि जितनी सुबह डालूँगी तो उतनी जल्दी ये लोग आएंगे, क्योंकि फ्रेंड्स गर्मी का समय है तो गर्मी के समय में धूप भी बहुत तेज़ होती है। इसीलिए फ्रेंड्स मैं इन लोगों के लिए सुबह ही दाना डाल दी। तो फ्रेंड्स, अच्छी लग रही है ना इन लोगों की आवाज़? सुबह सुबह फ्रेंड्स जब ये लोग धीरे धीरे करके आने लगे और फिर उसके बाद इकट्ठे ये लोग हो गए तो देखने में इतना अच्छा लग रहा था कि अब मैं क्या कहूँ। आप लोग वीडियो देख ही सकते हैं इसमें कितना अच्छा लग रहा है। बस मन करा था कि इन लोगों को देखे जाओ और इन लोगों की आवाज़ सुनते जाओ। फ्रेंड्स, गर्मी में यहाँ पर सुबह शाम आने में बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पर जो हरे भरे पेड़ है इससे ठंडी ठंडी हवाएं चलती है, गर्मी बिल्कुल नहीं लगती है। और फ्रेंड्स, इन लोगों की जो मीठी मीठी आवाज़ है वो भी सुनने को मिलती है और ये लोग अपना जो है दाना चुगते रहते हैं, तो इस वजह से यहाँ पर बहुत अच्छा लगता है, जाने का मन ही नहीं करता है घर। और फ्रेंड्स, ये जो पक्षी हैं ये भविष्य में होने वाली घटनाओं की भी सूचना देते हैं। पर फ्रेंड्स, चिंता की बात तो ये है कि इसमें से कई प्रजातियां धीरे धीरे लुप्त हो रही है। गौरैया तो फ्रेंड्स आज के डेट में बहुत कम ही दिखाई दे रही है, नहीं तो पहले झुंड के झुंड ये लोग दिखाई देती थी। और फ्रेंड्स देखिए, वातावरण भी कितनी तेज़ी से बदल रहा है। ये भविष्य के लिए अच्छे संकेत नहीं है फ्रेंड्स, हमें अपनी आदतों को बदलना पड़ेगा। फ्रेंड्स, अंदाज़ा आप लोग इसी गर्मी से ही लगा सकते हैं। जहाँ फ्रेंड्स मार्च में हल्की हल्की ठंड रहती थी, लेकिन इस बार तो हद हो गई। इस बार तो मार्च में ही इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ने लगी जैसे लग रहा था कि मई जून आ गया। तो सोचिए फ्रेंड्स, मई जून में क्या हाल होगा। और फ्रेंड्स, हम लोगों की आदतें इस कदर बदली है कि आप लोग खुद देख लीजिए कि पहले और आज की चीज़ों में कितना फ़र्क आ गया है। आज के डेट में क्या है फ्रेंड्स, सभी लोग समय देखने के लिए घड़ी का इस्तेमाल करते हैं या फिर सेल फोन का। पर फ्रेंड्स, बिना सेल फोन या घड़ी के भी हम लोग समय का पता लगा सकते हैं कि इस समय रात है कि सुबह, क्योंकि फ्रेंड्स जो पक्षी होते हैं इन लोगों का एक फ़िक्स टाइम होता है। भोर होते ही इन लोगों की जो मीठी मीठी आवाज़ है कानों में पड़ने लगती है। तो फ्रेंड्स, बिना घड़ी या सेल फ़ोन के भी हम लोग सुबह जग सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। तो सेल फ़ोन जो है थोड़ा अपने से दूर ही रखा करें, क्योंकि सेल फ़ोन बहुत अच्छी चीज़ नहीं है। अब देखिए फ्रेंड्स, पहले ज़माने में इतनी सुविधा तो होती नहीं थी, गांव में तो बिल्कुल नहीं, फिर भी लोग समय से जगते थे, समय से सारा काम करते थे। फ्रेंड्स, इन्हीं पक्षियों की आवाज़ सुन करके उन लोगों को पता चल जाता था कि हाँ, भोर हो गया है, अब हम लोगों को जगना है। तो फ्रेंड्स, बिना सेल फ़ोन के भी बहुत सारे काम हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरा कहने का सिर्फ यही एक मतलब है कि प्रकृति ने हमें सारी सुविधाएं प्रदान की है, बस हम लोगों की आदतें बदल गई है। पहले की आदतें कुछ और थी, आज की आदतें कुछ और है। तो फ्रेंड्स, अपनी आदतों को बदलिए और प्रकृति की तरफ मुड़िए। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये मेरी छोटी सी कोशिश अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।